हेलो गाइस। अभी मेरे पास एक ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर है। ये देखिए 450 वाट का एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर है। अभी अभी मेरे पास आया है, वो साउंड नहीं आ रहा है। बोला कि अंदर से धुआं निकल रहा है। तो मैं दिखाऊंगा ये ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का अंदर क्या प्रॉब्लम है, धुआं कहाँ से निकलता है, और ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गया तो ट्रांजिस्टर कैसे रिप्लेसमेंट करना है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। ये देखिए, ये वाला ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर है, मॉडल नंबर 8585। यहाँ पर पैनल बोर्ड भी लगा हुआ है। यहाँ पर ब्लूटूथ नहीं है, सिर्फ पैनल बोर्ड है। अक्स केबल सिस्टम है, यूएसबी, और बाकी सारे चीज़ें हैं। एक वॉल्यूम, डबल वॉल्यूम दिया हुआ है। ये है बैलेंस, देखिए ये बैलेंस। ये है माइक वॉल्यूम, ये टेबल, ये बेस। ठीक है दोस्तों, तो गाइस अभी मैं इसका प्रॉब्लम क्या है दिखाता हूँ। मैं पहले से एक स्पीकर कनेक्ट करके लगा रखा हूँ। ये देखिए, ये एक स्पीकर का लाइन, ये देखिए गाइस, ये स्पीकर का लाइन ये पीछे से लगा हुआ है। ये एक स्पीकर लगा के रखा हूँ। पहले देखते हैं साउंड आता है कि नहीं, और कहाँ से धुआं निकलता है, मतलब कौन वाला ट्रांजिस्टर हीट हो रहा है, पहले वो देखना है। पहले आपको लाइन में देना है। एक चीज़ ध्यान रखेगा, जब कोई इलेक्ट्रॉनिक सेट टेस्ट करना है, पहले लाइन देने के पहले आप डायरेक्ट करंट में नहीं दीजिएगा, पहले एक सीरीज बोर्ड में दीजिएगा। मैं पहले सीरीज बोर्ड में दे रहा हूँ। देखते हैं क्या है। ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर ब्लिंकिंग हो रहा है, मतलब पैनल बोर्ड में वोल्टेज सही नहीं आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब है ट्रांसफार्मर ठीक है, ट्रांसफार्मर का लाइन ठीक है, वोल्टेज आता है, वोल्टेज सही नहीं आ रहा है। अभी देखेंगे जो धुआं निकल रहा बोल रहा था कहाँ से। ये देखिए दोस्तों, ये वाला चारों रेजिस्टेंस है, चारों ट्रांजिस्टर के लिए। देखिए चारों ट्रांजिस्टर का कनेक्शन है, 1 2 3 4 लगा हुआ है। यहाँ देखिए दोनों रेजिस्टेंस हीट नहीं हो रहा है, हाथ लगा के देख लीजिएगा, एकदम हीट नहीं है, गर्म नहीं हो रहा है, पूरे ठंडे हैं। और ये दोनों हीट रेजिस्टेंस ज़्यादा हीट हो रहा है, मतलब यहाँ का जो ट्रांजिस्टर में कनेक्शन है रेजिस्टेंस के साथ, ये दोनों में कोई भी ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। तो कैसे शॉर्ट हम देखेंगे। पहले लाइन को ऑफ करता हूँ। ट्रांजिस्टर कौन सा वाला शॉर्ट है वो देखने के लिए आपको क्या करना है, ये जो रेजिस्टेंस का कनेक्शन कहाँ पर है वो देखना है। यहीं से पता चल रहा है, देखो ये वाला यहाँ से आ रहा है, और ये दोनों यहाँ से आ रहा है। तो हम देखेंगे यहाँ पर कौन वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। तो मैं एक मल्टीमीटर लेता हूँ। यह है मेरे पास एक मैनुअल कांटा वाला मल्टीमीटर, मैं रखता हूँ। दिखाई दे रहा गाइस, दिखाई दे रहा है कि मैं ट्रांजिस्टर का 2 लीड ओपन कर रहा हूँ। ये वाला लीड है बेस,
ये है एमीटर और ये वाला कलेक्टर। याद रखेगा, एमीटर, बेस, कलेक्टर तीनों लीड होता है ट्रांजिस्टर का। ये पावर ट्रांजिस्टर मतलब मेटल ट्रांजिस्टर। तो गाइस ये देखिए, ये मेरा ये दोनों लीड मैं ओपन करके रखा हूँ। ये है बेस, देखिए एमीटर में आ रहा है, कलेक्टर में भी आ रहा है। फिर उल्टा करके ये लाल वाला लीड को हम देंगे बेस में। ये देखिए मीटर, कलेक्टर, देखिए दोनों साइड में मीटर शो हो रहा है, मतलब ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। फिर दूसरे वाला को ओपन करेंगे, दोनों चेक करना पड़ेगा। दोनों ये लगा के रख देता हूँ, ये हो गया। ये वाला भी देखता हूँ, सेम प्रोसेस में देखना पड़ेगा। ये भी दोनों लीड में ओपन कर दिया। ये देखिए ये बेस यहाँ आ रहा है, एक बेस एमीटर, ये कलेक्टर दोनों साइड में आ रहा है, वो आएगा। और ये वाला देखिए, बेस एमीटर कलेक्टर यहाँ आ रहा है। मीटर चेंज करके देखना पड़ेगा। लाल वाला यहाँ ले रहा हूँ, देखिए यहाँ नहीं आ रहा है। समझ गया दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ये देखिए, देखिए ये नहीं आ रहा है, मतलब ये वाला ट्रांजिस्टर ठीक है। ये दोनों में ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। अभी ये वाला ट्रांजिस्टर को रिप्लेस करके देखेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं। ये जो दूसरा वाला मैं खोला था, इसको पहले जोड़ लेते हैं। मतलब ये वाला ट्रांजिस्टर ठीक है, इसलिए जोड़ लेते हैं। ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट है, इसलिए मैं पहले इसको खोल के फिर चेक करेंगे। कैसे ट्रांजिस्टर रिप्लेस करना है वो भी मैं बता देता हूँ। को सोल्डरिंग खोल लेते हैं। देखिए गाइस, ये ट्रांजिस्टर में खोल ले। ये देखिए ट्रांजिस्टर का नंबर है 2N3055। अभी इसको खोल ले, अभी देखते हैं ये शॉर्ट है कि नहीं, कॉन्फर्म हो जाएंगे। ये है मल्टीमीटर। याद रखिएगा ट्रांजिस्टर को ऐसे पकड़ना है। ये देखिए ये बेस एमीटर और ये बॉडी है, ये है कलेक्टर। यहाँ पर देखिए यहाँ आ रहा है, ये बॉडी में भी आ रहा है। अभी लाल पोर्ट को इधर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, मतलब ये पूरा शॉर्ट हो गया। ध्यान रखेगा यहाँ पर ये माइका लगा, ट्रांजिस्टर के अंदर एक माइका लगा हुआ है। बॉडी को एक कलेक्टर बॉडी मतलब बॉडी ग्राउंड नेगेटिव होता है, इसलिए शॉर्ट हो जाएगा, इसलिए माइका को लगाना बहुत ज़रूरी है। इसको खोल लिया, मैं एक नया वाला ट्रांजिस्टर ले लिया। देखिए ये भी 2N3055 ट्रांजिस्टर ले लिया। पहले यहाँ पर माइका को घुसा लेते हैं, फिर ये देखिए यहाँ पर ट्रांजिस्टर ठीक से
सेट करना है। हो गया गाइस। अभी एक चीज़ ध्यान दीजिए, ये जो स्क्रू या नट लगाते हैं, यहाँ के अंदर भी एक माइका होता है। ये देखिए, ये वाला, इसको भी लगाना बहुत ज़रूरी है। ध्यान रखिएगा, इसको अंदर से इस पर से घुसना है। फिर इसका जो कलेक्टर का जो टैग है, टैग को घुसाना पड़ेगा। माइका यहाँ घुसना है, फिर नट को ठीक से टाइट करना है। थोड़ा सा लूज हो जाएगा तो ट्रांजिस्टर फिर से शॉर्ट हो जाएगा। गाइस देखिए, ये ट्रांजिस्टर मैंने लगा लिया। अब ये तीनों में कनेक्शन करना है। देखिए, तो कलेक्टर टैग से लगा हुआ है। फिर ये बेस में काला वाला वायर और एमीटर में ये वाला वायर लगा लिया। तो देखिए दोस्तों, कैसे मैं ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर लिया। अभी उसको देखेंगे साउंड आता है कि नहीं। पहले मैं सीरीज बोर्ड में लाइन देता हूँ। ये देखिए गाइस, अभी देखिए ब्लिंकिंग नहीं हो रहा है, एक्यूरेट लाइट आ रहा है। मतलब जो शॉर्ट था, शॉर्ट चला गया, ट्रांजिस्टर शॉर्ट था। अभी देखते हैं साउंड है कि नहीं। ये देखिए गाइस, अभी गर्म नहीं हो रहा है, धुआं भी नहीं निकलता है। देखते हैं साउंड आता है कि नहीं। पहले से मैं स्पीकर लगा कर रखा हूँ। ये देखिए, मैं एक स्पीकर लगा कर रखा हूँ। अभी देखते हैं ऑडियो है कि नहीं। ये देखिए गाइस, साउंड आ गया। तो गाइस देखें, ऐसे करके आप भी एक कोई भी ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर आप रिपेयरिंग कर सकते हैं।